अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब। वेलकम है आप सबको फिर से एक बार मेरे यूट्यूब चैनल में। अभी हम ड्राइव कर रहे हैं। ड्राइव करते टाइम ज़्यादा कैमरा की तरफ तो नहीं देख सकते। आज हम आपके लिए, आप सबों के लिए एक अच्छा सा व्लॉग लेके आए हैं। अभी हम आज गाड़ी चला रहे हैं, बाइक नहीं चला रहे। रीज़न आप सबों को पता ही है नहीं है, हम बताते हैं रीज़न क्या है। ठीक है, रीज़न है यूं कि हम सभी बताते हैं कि हमारे पास, किसी के पास मारुति होती है, ऑल्टो, ऑडी, जिसके जितने पैसे होते हैं उसको उस हिसाब से गाड़ी होती है। तो अभी हम जा रहे हैं आज गाड़ी में ट्राई करने के लिए कि गाड़ी में टर्बो साउंड निकलेगा। एक छोटा सा डिवाइस है, डिवाइस भी गैजेट ही समझ लो। उस गैजेट को ट्राई करने में हम जा रहे हैं। देखते हैं कि गाड़ी का टर्बो साउंड आएगा नहीं आएगा। तो आप भी बताना, हम वीडियो बनाएंगे। अगर अच्छा लगा तो हम अपनी गाड़ी में लगा देंगे, अगर नहीं तो फिर तो आप सबको पता ही है तब से भाई ना लाइक ना किया। ठीक है, तो इग्नोर करो, धीरे धीरे चल, क्योंकि अभी लिंक रोड से ही चल रहे हाईवे की तरफ। तो ठीक है, मिलते हैं अभी कहाँ पे। अभी हम मिलते हैं उस शॉप पे। पलाहलन तक जाना है, तो घर से निकल रहे हैं अभी गाड़ी चलाते चलाते। तो पलाहलन तक जाना है, तो पलाहलन में आपको पूरा वीडियो दिखाएंगे। ठीक है, तो गाइस हम पहुंचे हैं अपनी जगह जहाँ पे हमें लगवाना है कुछ। और गाड़ी हमारी गंदी है तो माइंड मत करना आप। इसको हम ठीक करेंगे अभी, थोड़ा सा नहाएंगे गाड़ी को। और हम आए शॉप पे, शॉप का नाम हम आपको बताएंगे और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे देंगे आपका। ठीक है, आपको लिंक भी मिल जाएगा और नंबर भी मिल जाएगा। तो लगवाना क्या है हमें, ये जिससे टर्बो साउंड निकलेगा। ठीक है, तो ट्राई करेंगे, देखेंगे अच्छा निकलेगा, नहीं निकलेगा तो यहीं पे होगा सब कुछ। एक्शन। कुछ ना तो बेसिकली हमने ट्राई किया था एक्चुअली इसमें, बट नहीं हो पा रहा है साउंड। आपने सुना होगा एक्चुअली, जो इसमें छोटी सी जगह है, आप देख सकते हो कि ये जो यहाँ पे साइलेंसर की पाइप है, ये बैंड है पूरा, यहाँ से पूरा बैंड है, तो इसमें नहीं हो सकता है। ठीक है, इसको गाइस देख लिया आपने, तो ये हो नहीं सकता। ठीक है, साउंड भी अच्छा नहीं आ रहा है। टर्बो साउंड की जो फीलिंग होती है ना, जैसे टाक टक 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 टक, ऐसा कुछ आपने शायद सुना होगा, मूवीज़ में देखा भी होगा। बट यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है टर्बो साउंड के, तो उन लोगों ने काफ़ी अच्छा साउंड आया। क्यों? क्योंकि उनका जो साइलेंसर की रॉड जो निकली है वो बाहर स्ट्रेट निकली है। ठीक है, तो बलेनो में वो पॉसिबल नहीं है। तो अभी हम आपको दुकान का व्यू दिखाते हैं। हम आए थे कहाँ पे, तो वो आप देख लो, पीछे भी बोर्ड लगा है, आगे का दिखाते हैं और नंबर भी आपको अलाउ करते हैं, मतलब देते हैं, नंबर भी देते हैं। बाकी सब आप इंजॉय करो। ठीक है, हाँ। तो पड़ता कहाँ पे है आप लोगों को तो पता ही है, फिलहाल में हम लोकल समझ आ नहीं पाए। और यहाँ पे सबसे अच्छी चीज़ है, प्राइस आपको बेस्ट से बेस्ट मिलेगी। कार को मॉडिफाई करना हो, कुछ भी करना हो कार के रिलेटेड, बाइक के रिलेटेड, यहाँ पे होती है। आप कर सकते हो, टेपिंग वगैरह यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा आपको, बॉस्ट वगैरह सब कुछ मिल जाएगा और अच्छे रेट में मिल।
जो हमने सोचा था हम साउंड चेंज करेंगे नहीं हो पा रहा है, तो अभी हम निकलते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग जल्दी आने वाला है, बहुत ही जल्दी आने वाला है। और थैंक यू आप सबका कि बहुत अच्छा प्यार दे रहे हो आप सब। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखे, सेफ रहें, दूसरों का ख्याल रखें और ढेर सारा प्यार दे हमारे चैनल, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।